कंपनी के हनी टच सिरप के बारे में, जो एक हर्बल है कपिंग खांसी के लिए। इसका इस्तेमाल, इसके बेनिफिट क्या क्या है। ये इसको बच्चे, बूढ़े, जवान कोई भी ले सकता है। इसका कपिंग में बहुत अच्छा रिजल्ट है, बहुत ज़्यादा इसके बेनिफिट है। ये देखना चाहेंगे तो आप यो किसी भी मेडिकल पे मिल जाएगा। 100-110 रुपये तक के मिल जाएगा।